तो मैं आज आपके लिए नई वीडियो लाया हूँ। ये है जियोनी का S6s जो कि हमारा मोबाइल है। ये दोस्तों चार्ज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हमें इसका USB पोर्ट चेंज करना है। तो ये हमारा मोबाइल ये चार्ज नहीं हो रहा है, ठीक है। ये देख लो, ये चार्ज नहीं हो रहा है हमारा जियोनी का S6s मोबाइल। तो हमें इसको चार्जिंग सॉकेट बदलना होगा, ठीक है। तो पहले तो हम इसको मोबाइल का है ना बंद कर लेते हैं, ये बंद कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर हम इसको खोलते हैं और इसका हम USB पोर्ट जो है हम चेंज करते हैं। तो पहले हम इसकी ये साइड से जो सिम ट्रे ये निकाल लेते हैं। हम सिम ट्रे निकालिए, हम इसका इजीली ढक्कन खोल लेते हैं पीछे का, ठीक है। हम इजीली ये ढक्कन इसका खोल लेते हैं। ये खोल लिया हमने, ठीक है। और हम इसके ये नीचे का यहाँ पे हमको USB पोर्ट ये वाला चेंज करना है। तो हमको इसका नीचे का पोर्ट हम खोलेंगे। तो इसमें स्क्रू तो बहुत सारे देकर रखे हैं, कोई बात नहीं, फिर भी हमें खोलना है। तो हम इसको फटाफट से इस प्रकार से खोल लेते हैं, ठीक है। तो हम ये खोल लेते हैं, है ना। और कितने देकर रखे हैं, ये अब हम इसको ये निकाल लेते हैं। तो ये रहा हमारा पत्ता। तो पहले हम इसको ये जो नेटवर्क का पॉइंट है इसे हम निकाल लेते हैं, ठीक है। और ये रहा इसका ये जो बोर्ड है, PCB है, इसको ये नीचे पत्ता देकर रखा है। तो हम इसको ये ऊपर से हम ये लॉक खोल लिया।
अब हम इसको इस प्रकार से प्रॉपर पॉइंट से पॉइंट मिला के, इसमें 6 पॉइंट रहते हैं, 6 को एक साथ रख दिया, ठीक है, एक के ऊपर एक। अब हम इसमें सोल्डिंग कर लेंगे, है ना। इन्हें भी सोल्ड कर लेते हैं। ये फटाफट से इसको भी सोल्ड कर लेते हैं ताकि मजबूत हो जाएगा हमारा सॉकेट। ठीक है, एक बार पीछे और देख लेते, एक आध पॉइंट मिला तो नहीं हमारा। आपस में अगर मिल गया तो शॉर्ट करने लगता, ठीक। अब हम इसको इसमें लगाते हैं, ये हम इसको प्रेस कर देते हैं। इसको प्रेस कर दिया। अब हम लगा के देख लेते हैं हमारा हम ये लगा के देख लेते हैं, ठीक है। ये हमने लगा दिया है, अब देख लेते हैं। ये देखो दोस्तों, ये हमारा जियोनी S6s चार्ज होने लगा। ये दिख रहा है आपको, ये साइन चार्जिंग का साइन है दोस्तों, है ना। हम इसको एक बार ये बंद करके भी देख लेते हैं, है ना। बंद तो पहले पैटर्न लॉक लगा है, इस चक्कर में शायद से बंद नहीं होगा, नहीं हो गया दोस्तों। ये हमारा जियोनी बंद हो गया है। अब हम देख लेते हैं, अब इधर भी शो करने लगा हमारा चार्जिंग, है ना, किस तरीके से हो रहा है। थोड़ा वेट कर लेते हैं। ये देख लो, ये चार्जिंग होने लगा, ये देखो बता रहा है। अब हम इसको ऐसा निकाल लिया हमने इसको, ठीक है। हम वापस लगाते हैं, ये लगा दिया, ठीक है। अभी हमको दिखने लगा, यहाँ पे दिखने लगेगा 2 मिनट में चार्जिंग ये होता हुआ नजर आ गया, ठीक। हमारे चार्जिंग सॉकेट डालना हुआ सक्सेस हो गया, ठीक।